नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। आज की वीडियो अनबॉक्सिंग वीडियो होने वाली है, जिसमें हम अनबॉक्सिंग करेंगे इसकी मैकेलन एयर फुट पंप की, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं। तो चलिए आइए इस वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसके कुछ क्या है खास स्पेसिफिकेशंस। ये दोस्तों देखते हैं, चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ले लिया और हो चुका है अनबॉक्स और देखते हैं। ये देखिए आ चुका है। इसके बाद देखिए कुछ ऐसा है। चलिए आपको बाहर निकाल कर दिखाते हैं। कुछ इस प्रकार है हमारा ये लैब फुट पंप। देखिए दोस्तों, ये है इसमें मीटर जो हमको एयर प्रेशर दिखाता है। ये है, ये देखिए मैकेलन की ब्रांडिंग है। और यहाँ से हम इसको ऐसे करके निकाल लेंगे, यहाँ से ये निकाल लेंगे। इसको हमको लगाना है अपने टायर के उसमें, जिससे एयर जाती है। और इसको ऐसे कर देंगे तो ये खुल जाएगा। खुलने के बाद जब हम इसको ऐसे लेग से प्रेस करेंगे तो इससे एयर बाहर आएगी। इससे देखिए दोस्तों, ऐसे। ठीक है दोस्तों, अच्छा लगा पंप। अगर आपको भी ये परचेज़ करना है तो इसकी लिंक आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। वहाँ पर जाके आप इसे अमेज़ॉन से परचेज़ कर सकते हैं बड़े ही आसानी से।